हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपना चैनल गवर्नमेंट जॉब रियल एनालिसिस में। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे DRDO सिस्टम 10 के टाइपिंग के बारे में। और आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को पसंद हो तो लाइक कर दीजिए और कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों हम लोग देखते हैं कि कौन से पोस्ट में ये लोग टाइपिंग चाहते हैं। तो DRDO ने नोटिफिकेशन में मेंशन किया कि 2 ही पोस्ट के लिए आपको टाइपिंग देना पड़ेगा टायर 2 में। अगर आप टायर 1 पास आउट हो जाते तो टाइपिंग में एडमिन असिस्टेंट और स्टोर असिस्टेंट, यही 2 पोस्ट के लिए आपको टाइपिंग देना पड़ेगा। देखिए टाइपिंग के लिए आपको 35 वर्ड पर मिनट चाहिए इंग्लिश टाइपिंग के लिए, और हिंदी के लिए चाहिए आपको 30 वर्ड पर मिनट। और ये लोग यूआर के लिए 5% एरर कंसिडर होगा और SC/ST वाले को 10% एरर कंसिडर होगा। और देखिए बैक स्पेस अलाउड है और आप जितना मर्जी हो सके आप बैक स्पेस यूज़ कर सकते हैं। तो इसके बाद हम लोग चलते हैं कि कैसे वो लोग फुल मिस्टेक कंसिडर करते हैं और हाफ मिस्टेक कैसे कैलकुलेशन होता है। देखिए फुल मिस्टेक जैसे कि फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है फॉर एवरी एमिशन ऑफ द वर्ड और फिगर। जैसे कि यहाँ पे राम इज़ ए ब्रिलियंट बॉय, तो आपने टाइपिंग के बाद ये ब्रिलियंट वर्ड ही टाइप करना छोड़ दिया तो फिर ये होगा आपका फुल मिस्टेक। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है सब्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ड और फिगर। जैसे कि ये सेम बात है कि आप सोचिए कि राम इज़ ए ब्रिलियंट बॉय, आप बॉय लिखना छोड़ दिए या ब्रिलियंट टाइप करना छोड़ दिए तो फिर ये फुल मिस्टेक होगा। और नेक्स्ट थर्ड पॉइंट है आपका फॉर एवरी एडिशन ऑफ वर्ड और फिगर। जैसे कि आपने एक टाइप की कि राम एंड श्याम आर ए ब्रिलियंट बॉय और इज़ ए ब्रिलियंट बॉय, तो फिर ये चीज़ आप जितना भी एडिशन करते हो ना वर्ड, तो इसमें एक फुल मिस्टेक कंसिडर होता है। तो फुल मिस्टेक का मतलब सबसे ज़्यादा एरर आपको भुगतना पड़ता है कि सबसे ज़्यादा एरर कैलकुलेशन होता है। तो हम लोग बाद में देखेंगे कैसे वो लोग एरर कैलकुलेट करते हैं। तो पहले देख लेते हैं नेक्स्ट आपका पॉइंट है हाफ मिस्टेक। जैसे कि स्पेसिंग एरर में बहुत सारे लोगों को दिक्कत होता है। जैसे कि कोई भी बंदा जितना भी टाइपिंग में जितना भी कॉन्फिडेंस हो या उसको जितना भी अच्छे से टाइपिंग आता है, लेकिन उसका तो हाफ मिस्टेक एक ना एक तो हो ही जाता है। और उसमें सबसे बढ़िया सबसे ज़्यादा रहता है स्पेसिंग एरर में। जैसे कि सोचिए आई हैव ऑल द NCERT's बुक, तो आपने क्या किया HA के बाद अब एक स्पेस डाल दिए तो वो आपका हाफ मिस्टेक कंसिडर होगा। नेक्स्ट पॉइंट है फॉर एवरी स्पेलिंग एरर कमिटेड बाय ए वे ऑफ रिपीटेशन और एडिशन और ओमिशन और सब्स्टिट्यूशन ऑफ ए लेटर और लेटर्स, ये चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये चीज़ आप लेटर में ना हो के अब वर्ड में करते, पूरा वर्ड आप मतलब एडिशन करते या कोई दूसरा वर्ड आप एलिमिनेट करते हो या ओमिशन करते हो तो फिर ये फुल मिस्टेक होता है। लेकिन आप लेटर में कोई मिस्टेक कर रहे हो, जैसे कि सोचिए कि ब्रिलियंट, या आप ऐसे सोचिए कि आपने प्लेग्राउंड, तो आपने क्या किया ये टाइपिंग में OUN ये टाइप करना अब भूल गए तो फिर ये होगा आपका हाफ मिस्टेक। और थर्ड पॉइंट है रॉन्ग कैपिटलाइज। तो अब सपोज आपका वर्ड स्टार्टिंग होता है राम से, तो आपने क्या किया राम को आप स्मॉल लेटर में डाल दिए, अरे तो फिर ये होगा आपका हाफ मिस्टेक। और वाइस वर्सा मतलब ये है कि सपोज एक ग्राउंड वर्ड है राम इज़ प्लेइंग इन द ग्राउंड, तो फिर क्या किया ये तो बीच में आ रहा है, सेंटेंस के बीच में आ रहा है, तो फिर जनरली ये तो स्मॉल लेटर होगा, लेकिन आपने क्या किया जी कैपिटल कर दिया, तो फिर ये होगा आपका हाफ मिस्टेक। तो दोस्तों यही है फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक का कॉन्सेप्ट। तो देखिए एक चीज़ है जैसे कि राम, तो आपने क्या किया ये चीज़ आप टाइपिंग करना भूल गए, तो फिर तीनों वर्ड में मतलब की स्ट्रोक कितना है 3 ही है, तो फिर आपका एरर होगा 1/3%, मतलब 0.33 ये परसेंट एरर वो लोग कैलकुलेट करते चलेंगे। तो फिर जैसे कि ये 10 मिनट में कितना टोटल वर्ड होगा, कितना स्ट्रोक आपको टाइप करना है। देखिए स्ट्रोक मतलब ऐसा है कि सपोज़
EVERY, ये ईच स्टॉक हो गया आपका। देखिए टोटल टाइप होगा 265 वर्ड, ऐसा हो सकता है, लेकिन ये मतलब कोई वर्ड ज़्यादा बड़ा हो या छोटा वो तो आपको देखना पड़ेगा, लेकिन इन जनरल मैं बोल रहा हूँ कि 10 मिनट में आपको कितना वर्ड टाइप करना है, क्योंकि टोटल वर्ड आपको टाइप करना है 265 अप्रॉक्स। ये 270 भी हो सकता है, 280 भी हो सकता है। तो देखिए, लेकिन ये एक्चुअल जो की डिप्रेशन वाला होता है, की डिप्रेशन में थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है। सपोज़ कि आपको एग्जांपल देने के लिए मैं बोल रहा हूँ कि सपोज़ आपको की डिप्रेस करना है 1755, हर एक की डिप्रेस करना है, और आपका 5% एरर कंसिडर होगा। सपोज़ आपने क्या किया, 1658 तक आपने वर्ड टाइप किया, उसके बाद आपका टाइम नहीं बचा, तो आप लोग क्या करेंगे, देखिए 1658 तक आपका 100% एरर हो तो भी आप मतलब क्वालिफाई हो जाओगे टाइपिंग के लिए। तो फिर टाइपिंग जितना भी टाइप करो, सपोज़ आपका टाइम नहीं है, आपका स्पीड इतना भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपने जितना भी टाइप किया वो सही है, तो फिर आपका चांसेस है। तो फिर जितना भी टाइप करो, छोटा सा भी टाइप करो, लेकिन वो ठीक से करके आओ। हाँ, क्योंकि देखिए 5% एरर जो भी होगा, एरर कंसिडर होगा यूआर के लिए, तो फिर उसमें से मतलब मैं एक राप कर रहा हूँ कि 163 इतना तक आप वर्ड एकदम 100% एक्यूरेसी के साथ आप टाइप करके आ जाओ ना, तो फिर भी आप क्वालिफाई हो जाओगे। तो दोस्तों यही है सब कुछ DRDO के टाइपिंग के जानकारी, क्योंकि ये चीज़ आपको DRDO में मतलब नोटिफिकेशन में नहीं डाला है, लेकिन आप एक बार टायर 1 क्लियर हो जाओगे ना, उसके बाद वो लोग अलग से टाइपिंग के लिए भी और फिज़िकल भी कौन सा मतलब कैसा होगा, कितना एरर कंसिडर होगा, सब कुछ वो लोग डाल देगा। ठीक है, यही चीज़ रहने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों अभी मुझे लगता है कि मतलब अप्रैल में रिज़ल्ट आउट होने के बाद आपके पास टाइम होगा, बस आप 10 मिनट हर डे 10 मिनट तक एक टेस्ट लगा दीजिए। अब लोग चेक करिए कि 10 मिनट में कितना % एरर हो रहा है, कितना आप की स्टॉक कर रहे हो। देखिए 35 वर्ड पर मिनट लाना है ना, वर्ड पर मिनट लाना है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि आप घर में 40 वर्ड पर मिनट करके चले जाओ, उधर हो जाएगा। उसके लिए आपको 45 तक घर में करके जाना है। 45 तक आप घर में करके जाओगे ना, तो भी आपको मतलब एग्ज़ाम में 35 वर्ड पर मिनट आपको टाइप करना मतलब ईजी रहेगा। देखिए एग्ज़ाम में ये है कि आपके मतलब आसपास में बहुत सारे लोग इतना मतलब टाइपिंग करेंगे, आसपास में जितना भी टाइपिंग होगा ना, वो उसमें आपका माइंड तो थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट होगा, तो उसमें आपको डर भी लगेगा। किसी का तो ऐसा है कि मतलब हाथ वाइब्रेट होना स्टार्ट कर देते, जैसे अब घर में जितना कॉन्फिडेंस होकर करते हो तो उधर इतना कॉन्फिडेंस नहीं होगा। तो फिर दोस्तों घर में बिल्कुल मतलब 1 महीने पहले तो आप 1 घंटे तक आप टाइपिंग करो, लेकिन अभी मुझे लगता है कि ये रिज़ल्ट आने के बाद आपके पास 2 महीने होगा। अभी देखते हैं कि रिज़ल्ट तो 23rd को आने वाला है, तो देखते हैं दोस्तों क्या होता है। तो दोस्तों DRDO के बारे में कोई भी जानकारी हो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स खुला है आप लोगों के लिए। तो दोस्तों थैंक यू, जय हिंद।